Hello student, you all are welcome in Unix and Shell programming classes. Now, today we show some filtration command in Unix which are very important for filter out some text, some columns, some bytes and all other things. So let us see filter commands. In filter commands, you can perform different operations like from whole file you can find some particular column, you can find some particular row, you can find some particular characters and all. So we are using different command for performing different operation. Now first command is PR. PR command is used for paginating the files. Paginating the files, that means PR is used for preparing your file for printing. आप प्रिंट करने से पहले फाइल को प्रिपेयर करते हो, जैसे कि फाइल में पेज नंबर लिखते हो, हेडर फुटर डालते हो, डेट एंड टाइम लिखते हो, लाइक दैट. यस, सो बिफोर द प्रिंटिंग वी हैव टू प्रिपेयर अवर फाइल. सो पीआर कमांड इज यूज टू प्रिपेयर योर टेक्स्ट फाइल फॉर प्रिंटिंग. नाउ पीआर एड हेडर एंड फुटर बोथ, बट इन द हेडर इट विल इंक्लूड द फाइल नेम, date and time and page number. These three informations are already added in header with using PR command. Now in PR command you can use a file name as an argument. आप PR command के साथ as an argument में file का नाम लिख सकते हो जो file आपको printing के लिए prepare करनी है. आप directly यहाँ से print दे सकते हो, ऐसा नहीं. You have to prepare the file for the printing and you see the output of PR command on your terminal. Yes, आपके display पे ही आपका output दिखेगा. Fine. So, when we are writing like that, PR, that is the name of the command, and department.lst, dept.lst, what is it? It is the name of the file which you want to prepare for printing. So when you give this command, it will show you the output like that. It show you the date and time. It show you the date and time, the name of the file and the page number. See over here. ये आपका output है. Yes, जैसे मैंने ये file बनाई और फिर PR करके वो file का नाम लिखा, so it will give me the date and time, the file name and the page number on the first line of your file. Yes, after that it will leave some blank line on top, and in footer it will also leave some line. So PR command add some lines of margin at the top and five lines at the bottom. So five lines at the top and five lines at the bottom it will add it into your file when you are using PR command like that. यस, यहाँ पे टॉप में हेडर में फाइल लाइन छूट जाएगी और यहाँ पे फुटर में फाइल लाइन छूट जाएगी. फाइन. सो इस तरह से आपकी जो भी फाइल है उसको प्रिंटिंग के लिए प्रिपेयर करता है कौन सा कमांड? पीआर कमांड. यस, नाउ नेक्स्ट, विद पीआर डिफरेंट ऑपरेशन यू कैन परफॉर्म विद द डिफरेंट ऑप्शन. सो द फर्स्ट ऑप्शन इज पीआर माइनस के. Over here, you don't write the k, but k is an integer. You have to write some integer value. So what will be happen when you can write some integer value? Then it will print the output in k columns. Yes, for example, I am writing over here pr minus k ki jagah pe maine yahan pe integer value likhi hai, file and name of the file. So you can display your output into the फाइव कॉलम. आपका पूरी फाइल का आउटपुट फाइव कॉलम में डिस्ट्रीब्यूट करके दिखाएगा. सो पीआर कमांड ऑब्टेन इन इनपुट फ्रॉम द स्टैंडर्ड आउटपुट ऑफ अनदर प्रोग्राम एज वेल. यस, आपका फाइल वन मैंने यहाँ पे लिखा है तो उसका आउटपुट एज अ पीआर अपना इनपुट ले सकता है. फाइन. नाउ आफ्टर के, के ऑप्शन समझ में आया? व्हाट इज द यूज ऑफ माइनस के? माइनस के इज परफॉर्म कॉलम वाइज आउटपुट. यस, आपको जितनी कॉलम में आपका आउटपुट चाहिए वो उतना नंबर आपको यहाँ पे लिखना है. फाइन, पीआर के साथ एंड देन नेम ऑफ द फाइल. नेक्स्ट इज माइनस टी. व्हाट इज द यूज ऑफ माइनस टी? नॉर्मली एज आई टोल्ड यू
When you are using PR and the name of the file, it already added header and footer, file line in header, file line in footer, as well as in the header, it will already added page number, date and time and the file name. But if you want to suppress this header and footer, then you can use minus T option. Yes, आपको header footer नहीं चाहिए तो आप minus T option यूज कर सकते हो और आप PR कमांड को रिडायरेक्ट भी कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल फाइल वन मैंने यहाँ पे लिखा है तो फाइल वन एज एन इनपुट ले रहा है PR कमांड. मैंने यहाँ पे लिखा PR माइनस टी मतलब header footer को सप्रेस कर दिया और फाइल का आउटपुट मुझे फाइव कॉलम में चाहिए. सो दिस इज द आउटपुट. यहाँ पे header भी नहीं है footer भी नहीं है पर आपका आउटपुट ऐसे फाइव कॉलम में दिखाएगा. फाइन ऑल ऑफ यू. फाइल वन में मेरे पास जीरो से लेके 19 तक की वैल्यू थी तो वो मुझे फाइव लाइन में डिस्प्ले कर रहा है फाइव कॉलम में. ओके माइनस टी इज यूज फॉर सप्रेस द हेडर एंड फुटर. हेडर एंड फुटर नहीं चाहिए तो माइनस टी यूज कर सकते हो. नाउ नेक्स्ट ऑप्शन माइनस एच. जब आप पीआर के साथ माइनस एच ऑप्शन यूज करोगे सो आप अपनी तरह से अपनी चॉइस का हेडर दे पाओगे. जैसे कि आपको हेडर में लिखना है डिपार्टमेंट फाइल डिपार्टमेंट लिस्ट तो यू कैन यूज माइनस एच ऑप्शन एंड देन यू कैन राइट इट इन टू द डबल कोट. यस सेम वे माइनस डी. माइनस डी ऑप्शन क्या करेगा व्हेन यू आर यूजिंग माइनस डी ऑप्शन विद द पीआर कमांड इट विल शो यू द डबल स्पेस इनपुट. यस आपको डबल एक वैल्यू के बाद डबल स्पेस मिलेगा फिर दूसरी वैल्यू फिर दूसरी वैल्यू इस तरह से. देन माइनस एन ऑप्शन इज यूज टू डिस्प्ले दिस नंबर लाइन. आपकी जो लाइन है उसके आगे नंबर दिखेगा तो उसके लिए आपको यूज करना है माइनस एन. यस एन ओवर हियर माइनस ओ. माइनस ओ इज यूज टू सेट सम स्पेसेस और इंक्रीज द लेफ्ट मार्जिन ऑफ द पेज. फॉर एग्जाम्पल पेज यहां से स्टार्ट हो रहा है ये जगह से और आपको लेफ्ट मार्जिन इंक्रीज करना है कि आपका जो आउटपुट है वो लेफ्ट साइड पे मार्जिन सेट करके उसको एग्जैक्ट 10 स्पेस के बाद 50 स्पेस के बाद दिखना है तो आपको क्या करना है माइनस ओ ऑप्शन. यहाँ पे मैंने माइनस ओ ऑप्शन लिखा है उसके बाद एन है. एन मतलब नंबर ऑफ वैल्यू. सो मैंने लिखा है 10. सो इसका आउटपुट क्या आएगा कि लेफ्ट साइड से 10 स्पेस मार्जिन छूट जाने के बाद इट विल डिस्प्ले द आउटपुट. सो यहाँ पे मैंने पी आर माइनस टी लिया. टी मतलब आपका हेडर और फुटर नहीं डिस्प्ले होगा. माइनस एन लिया दैट्स वाई यहाँ पे मुझे हर एक रो के आगे नंबर दिख रहा है 1 2 3 4 5 6 लाइक दैट. देन आई कैन यूज इज माइनस डी. माइनस डी मतलब नंबर आने के बाद आपका जो आउटपुट है वहां पे दो दो स्पेस दिखेगा. यस आपका जो आउटपुट है वहां पे क्या दिखेगा दो दो स्पेस दो दो लाइन स्पेस छूट गई. फाइन लाइक दैट दो दो लाइन की स्पेस छूट गई. देन नेक्स्ट इज माइनस ओ. माइनस ओ किसके लिए फॉर सेट द लाइन्स एंड बाय द स्पेसेस एंड इंक्रीज द लेफ्ट मार्जिन. आपकी लेफ्ट मार्जिन की वैल्यू सेट करेगा लाइन की वैल्यू भी सेट करके देगा. यस सो लाइक दैट यू कैन यूज दिस पी आर माइनस टी पी आर माइनस एन माइनस डी माइनस ओ. फाइन नाउ नेक्स्ट यहाँ पे एग्जाम्पल्स लिखे. फॉर एग्जाम्पल पी आर प्लस 10 एंड द नेम ऑफ द फाइल. यस सो पीआर के साथ आपने प्लस यूज किया दैट मीन्स इट विल स्टार्ट द प्रिंटिंग फ्रॉम पेज नंबर 10. इट विल स्टार्ट द प्रिंटिंग फ्रॉम पेज नंबर 10. नेक्स्ट इज पीआर माइनस एल. एल इज शोविंग मी द लेंथ पेज की लेंथ. आपको पेज की लेंथ अगर फिक्स करनी है कि 54 लाइन 50 लाइन 30 लाइन सो यू कैन यूज दिस एल. ओवर हियर आई कैन राइट पीआर माइनस एल 54 दैट मीन्स इट विल सेट द पेज लेंथ एज अ 54. ओके देन एज आई टोल्ड यू व्हेन यू आर यूजिंग माइनस एच यू कैन गिव योर चॉइस हेडर. सो वही पी आर माइनस एच एंड आई कैन राइट इट इन टू द डबल कोट डिपार्टमेंट डॉट लिस्ट. तो मेरा हेडर मेरी चॉइस का भी मैं डाल सकती हूँ विथ यूजिंग द माइनस एच ऑप्शन. ओके ऑल ऑफ यू आर यू गेटिंग दिस पी आर कमांड. यस Now after the PR command, next is a head. Head command kya karega? It will display the beginning of a file. Yes, it will displaying the beginning. Top pe se, head pe se lines ko display karega. When you are using this head command without any option, then it will display by default first 10 lines of the file.
जब आप कोई भी ऑप्शन यूज नहीं करोगे हेड के साथ तो स्टार्टिंग के 10 लाइन वो डिस्प्ले करेगा. ओके, सो लेट अस सी वन एग्जांपल, हेड emp.lst. सो व्हाट इज द आउटपुट ऑफ दिस? इसका आउटपुट आएगा, इट विल शो द फर्स्ट 10 लाइन फ्रॉम द फाइल. मैंने कोई भी ऑप्शन नहीं यूज किया, जस्ट राइट डाउन हेड एंड emp.lst. सो व्हाट विल बी हैपन? इट विल डिस्प्ले फर्स्ट 10 लाइन फ्रॉम दिस फाइल. ओके, देन ऑप्शन, आप हेडर के साथ मतलब हेड के साथ माइनस एन ऑप्शन यूज कर सकते हो. सो व्हाट इज इट? माइनस एन. माइनस एन ऑप्शन इज यूज फॉर स्पेसिफाइंग द लाइन काउंट एंड डिस्प्ले. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू वॉन्ट टू डिस्प्ले फर्स्ट 3 लाइन, इफ यू वॉन्ट टू डिस्प्ले फर्स्ट 5 लाइन, इफ यू वॉन्ट टू डिस्प्ले फर्स्ट 50 लाइन, बहुत लंबी फाइल है तो 50 लाइन भी डिस्प्ले कर सकते हो. यस, सो फॉर दैट यू कैन यूज माइनस एन. नाउ यू कैन राइट दिस माइनस एन ऑप्शन इन टू वेज. फर्स्ट हेड माइनस एन 5, मतलब फर्स्ट 5 लाइन माइनस एन नहीं लिखोगे और माइनस 5 डायरेक्टली लिखोगे. बोथ कमांड गिव द सेम आउटपुट, दैट मींस इट डिस्प्ले फर्स्ट 5 लाइंस फ्रॉम द फाइल. पहली 5 लाइन वो डिस्प्ले करेगा. ओके, यस. सो इफ यू वॉन्ट टू डिस्प्ले लास्ट मॉडिफाइड फाइल, तो मॉडिफिकेशन फाइल हुई है कि नहीं वो हमें कैसे पता चलेगा? ls-lt लिखेंगे तो, और टॉप में हमारी वही फाइल आई होगी जो मैंने लास्ट में मॉडिफाई की है. नाउ आई वॉन्ट टू फाइंड लास्ट मॉडिफाइड फाइल, दैट मीन्स मैं ls-lt का जो आउटपुट आएगा उसकी जो पहली लाइन होगी वो मेरी लास्ट मॉडिफाइड फाइल होगी, तो उसको मैं रीडायरेक्ट करवा सकती हूँ. जैसे कि ls-lt का आउटपुट हेड का इनपुट लूंगी तो head-1 लिखूंगी, तो ls-lt में जितनी भी लाइन डिस्प्ले होगी उसमें से सिर्फ पहली लाइन मेरी मिल जाएगी. फाइन, नेक्स्ट ऑप्शन, डिस्प्ले लास्ट 5 मॉडिफाइड फाइल. लास्ट 5 मॉडिफाइड मतलब टॉप पे से 5 लाइन ढूंढनी है, तो ls-lt के आउटपुट को रीडायरेक्ट करके head-5 लिखा तो वो टॉप की 5 लाइन हमें डिस्प्ले करेगा. सो सिंपल थिंग, हेड क्या करेगा? टॉप बाय डिफॉल्ट टॉप की 10 लाइन डिस्प्ले करेगा. माइनस एन ऑप्शन यूज करोगे तो आप जितने भी नंबर लिखोगे उतने नंबर जितनी लाइंस डिस्प्ले करेगा. फाइन, पर टॉप पे से, बिगिनिंग में से. नाउ नेक्स्ट इज टेल कमांड. जैसे हेड टॉप पे से लाइन डिस्प्ले करेगा, टेल क्या करेगा? एंड में से लाइन डिस्प्ले करेगा. सो इट इज अ कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट ऑफ द हेड कमांड. हेड से टोटली कॉम्प्लीमेंट है. नाउ टेल इज द नेम implies that the print the last n number of data of the given input. By default it will print 10 lines, and if you want to more than one file name is provided with the tail command, then the data from each file is preceding by its file name. हर एक फाइल के नाम के साथ उसका डेटा आएगा. वैसे आप 10 लाइन डिस्प्ले कर सकते हो, बट टेल विल डिस्प्ले ओनली लास्ट 10 लाइन बाय डिफॉल्ट विदाउट एनी ऑप्शन. सो इट इज लाइक दैट, tail and the name of the file. What will be happen? It will show you last 10 line from the file, okay, without any option. But same as head, you can use over here minus n for specify the line number. So over here I can write tail minus n 5 or tail minus 5. Minus n likhe file likho, directly file likho, minus likhe to bhi chalega. Yes, dono command ka output same aega. So what will be happen? इट विल शो यू द लास्ट 5 लाइन्स फ्रॉम दिस फाइल. emp.lst में से लास्ट 5 लाइन ही डिस्प्ले करेगा. फाइन, ओके. तो हमने टॉप की लाइन देख ली, लास्ट की लाइन देख ली, पर पर्टिकुलर लाइन से लास्ट तक जाना है. जैसे कि मेरे पास 25 लाइन्स है और मुझे 11 नंबर या 15 नंबर से लास्ट लाइन तक जाना है, तो टेल गिव सम ऑप्शन लाइक प्लस ऑपरेटर. यस, it will allow you to represent the line number from where the selection should be begin. जितना आप प्लस के साथ लाइन नंबर लिखोगे वो लाइन नंबर से सिलेक्शन स्टार्ट होगा और वहां से स्टार्ट होके लास्ट लाइन तक जाएगा, उतनी लाइन आपको डिस्प्ले करके देगा. सो इट इज लाइक दैट, टेल एंड देन आई कैन राइट प्लस 11. प्लस 11 का मतलब क्या है? 11 नंबर से स्टार्ट करके एंड तक जितनी भी लाइन है डिस्प्ले करेगा. और माइनस 5 का मतलब क्या है? माइनस लिखोगे मतलब लास्ट से 5 लाइन डिस्प्ले करी है, और प्लस लिखा दैट मींस
कि फिफ्थ लाइन से लास्ट तक जाएगा, समझ में आया? माइनस मतलब लास्ट की लाइन से डिस्प्ले करेगा 5 तक, और प्लस मतलब कि आपका सिलेक्शन ही वो नंबर से स्टार्ट करके एंड तक जाएगा. फाइंड दिस ऑप्शन. नाउ नेक्स्ट ऑप्शन विद द टेल, दैट इज माइनस सी. नाउ माइनस सी ऑप्शन इज यूज फॉर एक्सट्रैक्टिंग द बाइट्स रेदर देन द लाइंस. नाउ अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, वी शो सम लाइंस. यस, के 5 लाइन नीचे से डिस्प्ले होगी, 11 नंबर से लाइन डिस्प्ले होगी लास्ट लाइन तक. बट इफ यू वॉन्ट टू एक्सट्रैक्ट सम कैरेक्टर और बाइट्स, यस, सो माइनस सी ऑप्शन फॉलो बाय द पॉजिटिव और नेगेटिव इंटीजर वैल्यू. माइनस सी में आप पॉजिटिव और नेगेटिव इंटीजर वैल्यू डाल सकते हो, विच इज डिपेंड्स ऑन वेदर द एक्सट्रैक्शन इज परफॉर्म रिलेटिव टू अ बिगिनिंग ऑफ द फाइल और एंड ऑफ द फाइल. ओके, सो वही वन एग्जाम्पल इज देयर, टेल -25 एंड द नेम ऑफ द फाइल. सिर्फ इतना लिखोगे तो नहीं चलेगा, यू कैन राइट डाउन टेल -c एंड -25. यस, इट इज लाइक दैट. यस, सो ओवर हियर इट विल शो ओनली लास्ट 25 कैरेक्टर. टेल -c -25, सो इट विल डिस्प्ले ओनली लास्ट 25 कैरेक्टर्स. ओके, बट वेन यू आर यूजिंग पॉजिटिव वैल्यू विथ सी, सो टेल -c एंड यू कैन राइट +25. सो वॉट विल बी हैपन, इट विल शो एवरीथिंग आफ्टर स्कीपिंग द 25 कैरेक्टर. स्टार्टिंग के 25 कैरेक्टर को स्कीप करके बाकी के सारे कैरेक्टर को वो दिखाएगा. गेटिंग दिस? बोथ द ऑप्शन टेल -c -25, दैट मीन्स लास्ट के ही 25 कैरेक्टर दिखाएगा. टेल -c +25 मतलब स्टार्टिंग के 25 को स्कीप करके 26th कैरेक्टर से लास्ट तक के सारे कैरेक्टर को डिस्प्ले करेगा. गेटिंग ऑल ऑफ यू दिस? सो इन टूडे सेशन वी लर्न PR, हेड एंड टेल. PR इज यूज टू प्रिपेयर योर फाइल बिफोर द प्रिंटिंग. यू कैन यूज हेडर विथ योर चॉइस, यू कैन सप्रेस द हेडर एंड फुटर, एंड बाय डिफॉल्ट हेडर के अंदर फाइल का नाम, पेज नंबर एंड डेट एंड टाइम डिस्प्ले होता है. नेक्स्ट इज हेड. हेड में क्या होगा, आप टॉप पे से 10 लाइन बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले कर सकते हो, टेल में बॉटम में से 10 लाइन बाय डिफॉल्ट डिस्प्ले कर सकते हो. अगर आप माइनस एन ऑप्शन यूज करोगे हेड एंड टेल में, सो पर्टिकुलर नंबर तक लाइन आप डिस्प्ले कर सकते हो. जैसे हेड में -5 लिखा तो टॉप पे से 5 लाइन डिस्प्ले होगी, टेल में -5 लिखा तो बॉटम में से 5 लाइन डिस्प्ले होगी. फाइन, नाउ प्लस लिखोगे टेल में तो वो पर्टिकुलर पोजीशन से सिलेक्शन स्टार्ट होगा और एंड तक जाएगा. जैसे कि टेल +5 लिखा तो फिफ्थ नंबर की रो से लाइन से स्टार्ट करके लास्ट तक की सारी लाइन डिस्प्ले करेगा. सो आर यू गेटिंग दिस? यस, समझ में आया सबको? फाइन, ओके, बाय.